अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आपने सिद्दीकी के साथ जनाब आज आपको हम यहाँ की ट्रेन दिखाने के लिए मैं आपको लेकर आया हूँ। यहाँ पर अभी मैंने अपनी बहू को ड्रॉप किया है, वो जा चुकी हैं और यूसुफ मेरे साथ हैं। यूसुफ अस्सलाम वालेकुम। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम यू नो इन माई वीडियो, व्हाई you don't know? No? Okay, all right. Okay, so you came here to drop who? Bobby. He came here to drop Bhabhi. All right, let me show you this. यहाँ पे जो ये गो ट्रेन जो है ये सिटी टू सिटी भी जाती है और भाभी इज़ देयर, आई कैन सी। बट एनीवेज हम आपको यहाँ की ट्रेन का थोड़ा सा जो है सफ़र तो नहीं बल्कि मैं इधर से दूर से जो है आपको मैं दिखाऊंगा और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ किस तरह से ये प्रोसेस यहाँ पे होता है। यहाँ पे ये जो ये टिकट है स्वाइप करते हैं तो सिलसिला यहाँ पे ये है। टिकट का मैं आपको दिखाता हूँ, एक साहब कर रहे हैं तो थोड़ा सा दूर। तो यहाँ पे ये टिकट जो है टिकट मशीन लगी हुई है, यहाँ से आप स्वाइप करते हैं और जहाँ पे उतरते हैं वहाँ पर स्वाइप करते हैं, लगाते हैं तो वो ट्रेन जो है वो टिकट का हिस्सा जो है वो कट जाता है, जो भी पोर्शन है। और ये ट्रैक दिखा रहे हैं आपको यहाँ से और बीच में जो है ये नेट लगी हुई हैं, जालियाँ। आप यहाँ से वहाँ क्रॉस नहीं कर सकते, उसको हम नीचे से जा सकते हैं। यहाँ पे कुछ पैसेंजर वेट कर रहे हैं टिकट के लिए, ट्रेन के लिए, और यूसुफ वेट कर रहे हैं कहीं जाने के लिए नहीं बल्कि वीडियो के लिए। आइए आपको नीचे से दिखाते हैं। तो ये हमने पुश बटन जो है दबा दिया, डोर खुल गया और हम नीचे की तरफ चलते हैं, आपको दिखाते हैं नीचे अंदर किस तरह से ये बना हुआ है सारा सिलसिला। अभी ट्रेन इनफैक्ट आने वाली है, मैं आपको वो ट्रेन भी दिखाऊंगा। वैसे हकीकत माने तो मैं भी ख़ुद भी पहली बार आ रहा हूँ। यहाँ पे सबवे है और एक ये ट्रेन जो है ना गो ट्रेन। सबवे में तो हम बहुत ज़्यादा जाता रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर ये पहली बार ऐसा है। अच्छा, ये क्रॉस ओवर है, मतलब एक जगह से दूसरी तरफ जो ट्रेन लेने के लिए अगर अदर साइड पे जाना हो तो यहाँ से हम जा सकते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ की तरफ चलते हैं ऊपर अदर साइड पे, और अभी ट्रेन आने वाली है। मैं आपको ट्रेन दिखाने में जो है इंटरेस्टेड हूँ। यूसुफ, कैन यू रन फास्टर? यू आर अ स्लो गाय और फास्टर गाय? आई नो, डोंट फॉल डाउन। तो यूसुफ मेरे साथ साथ हैं, वीडियो हमारी बनती जा रही है। It is loud, Yusuf. You wanna go sometime? Oh, look at it. Look at it. Yeah, I can see this. I think it was open for 2 minutes only, max. No? Yeah. Okay. जनाब तकरीबन ज़्यादा मेरा ख्याल 5 मिनट हो गए इसको यहाँ पे। यस, 5 मिनट के लिए रुकती है, उसके बाद दूसरी ट्रेन ज़्यादा मेरा ख्याल 20 मिनट में दूसरी आ जाती है। अब ये वापस जा रही है और ये रहे हम और यूसुफ गुज़र गए मिरर में से और ये वापस जा रही है। यूसुफ, ट्रेन इज़ गोइंग नाउ, यू आर नॉट गोइंग एनीवेयर? नो, यू वांट टू गो सम टाइम? मुझे यहाँ पे 30 साल हो गए जनाब, मैंने अभी तक इसमें सफ़र नहीं किया। क्या मज़े की बात है, राइट? ओह यूसुफ, अभी ट्रेन गो हो गई है और इसका नाम भी गो ट्रेन है। चलिए जनाब, आपको यहाँ तक दिखाना था आज। उम्मीद है कि यू लाइक्ड इट। ओके, लेट्स गो बैक, ओपन द डोर। ओके, सो ये स्टेशन आप देख चुके हैं, अभी मैंने आपको दिखाया है तफसील से, और मज़ीद कुछ दिखाने के यहाँ पे ज़्यादा मेरा ख्याल है कुछ भी नहीं है। असल चीज़ थी ये ट्रेन आके जो गई है वही चीज़ मैंने आपको दिखानी थी। इस तरह के स्टेशन तो आपने बहुत सारे देखे भी होंगे। यूसुफ, शैल वी से गुड बाय नाउ? Goodbye. अल्लाह हाफिज़।
ओके, अल्लाह ताला आप सबको सेहत दे, शिफा दे, तंदुरुस्ती दे, ईमान दे, हिदायत दे। पुश टू ओपन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।